हाँ जी सर, आपको क्या क्या प्रॉब्लम है? मेरा प्रॉब्लम है कि मैं जब लेट जाता हूँ उठने में बहुत ज़्यादा इधर प्रॉब्लम होता है। फिर जब उठने के बाद चलता हूँ जी। तो चलने के बाद जब पैर उठाता हूँ तब यहाँ पर प्रॉब्लम होता है उठने हिप में। में या कमर में? नहीं नहीं, हिप कमर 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 में। अच्छा, कमर में होता है। और कोई तकलीफ? और कोई तकलीफ नहीं है, कभी ये पैर इधर धर लेता है, कभी इधर। अच्छा, दोनों तरफ ये हाँ आता जाता है, कभी इस हिप हाँ पे कभी इस हिप पे, हाँ। दोनों तरफ। ठीक है सर, ट्रीटमेंट करते हैं, उसके बाद देखते हैं कितना आराम ठीक। रहता है। ओके ओके। ओके, चलिए लेटिए। वन साइड टर्न होना भैया, इधर। नीचे मत गिरिए, थोड़ा सा आगे आगे। रिलैक्स, पैर फोल्ड। रिलैक्स, लूज रखना है। साइड चेंज। सीधे लेटिए। रिलैक्स रिलैक्स। सीधे हो जाइए भैया, सीधे, आराम से, बीच में। लूज छोड़िए पैर को। रिलैक्स, बैठ जाइए आराम। लूज लूज। रिलैक्स। खोली उंगली खोली। पोज करो। आपकी उंगली है ना, ऐसे करके ऐसे रखनी है, ठीक है? ऐसे हाँ। रखें मेरे हाथों पे, सामने देखें, बॉडी मेरे ऊपर छोड़ दें, फ्री, लूज लूज और रिलैक्स। बॉडी लूज रखें, लूज। लूज, हाथ हाथ डाउन। रिलैक्स। रिलैक्स।
अभी बैठिए, आप पूछोगे ना तभी तो बताएं। आप चल के देखें भैया कितना आराम है। पहले से कुछ आराम है, बैठिए आराम से। कुछ रिलीफ लगा? यस। कितना? अरे आराम है 90% तक। कितने दिन हो गए आपको ट्रीटमेंट लेते हुए? 7-8। 7-8, शायद 8वीं सिटिंग है आपकी। 8 सिटिंग में 90% तक आराम है। ठीक है, ओके।